हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन में आप लोग स्पीकर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको स्पीकर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपका जो स्पीकर है गाइस उससे अगर कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है, आप लोग मूवीज़ देख रहे हो उसमें भी आवाज़ नहीं आ रहा आपके स्पीकर से, ये आवाज़ जो है बहुत ही कम हो चुका है, कॉल आने पर भी आवाज़ नहीं आ रहा है, नोटिफिकेशन आने पर भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा नीचे ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके फ़ोन में जो है ये डू नॉट डिस्टर्ब का मोड ऑन होगा तब भी आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, साउंड आपके फ़ोन में नहीं आएगा। तो इस ऑप्शन को पहले आप लोग ऑफ कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो ये स्विच है जैसे कि मीडिया वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम, इन सबको आपको फुल करके रखना है। अगर आपके फ़ोन में जो ये सब कम में होगा, एकदम कम साउंड किया हुआ होगा, तब भी आपके फ़ोन का स्पीकर से जो है आवाज़ कम आएगा। तो इन चारों ही ऑप्शन को फुल करके रखिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंक्रीज इनकमिंग रिंगटोन, इसको ऑन करके रखिए ताकि आपका जो रिंगटोन है वो थोड़ा सा जो है लाउड बजे। वाइब्रेट फॉर कॉल्स पे क्लिक करके यहाँ पर से आप लोग वाइब्रेट वगैरह करवा सकते हो। एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग अगर आपके फ़ोन में चार्जिंग साउंड नहीं आ रहा, टच साउंड नहीं आ रहा, तो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर से इन सबको ऑन या ऑफ कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो स्पार्क 10 प्रो फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।